हमारी मशीन ने कट लगा दिया है इस पे। इसका पीवीसी बहुत हल्का है, ऐसे ही हाथ से टूट जाता है। ये मैं दिखाता हूं अब आपको। ये देखिए आपका पीवीसी निकलकर अलग हो चुका है। अब इसके ऊपर एक जाली होती है, एल्युमिनियम की जाली। आप देख सकते हैं जाली भी नहीं कटा है और बहुत ही अच्छी तरीके से ये जाली देख सकते हैं आप। ये देखिए एक जाली निकल चुका है, एल्युमिनियम का जाली होता है, ये निकल गया है। और ये एक वायर है, ये निकल गया है। अब इसके अंदर एक एल्युमिनियम का पेपर होता है, वो भी निकाल कर दिखाऊंगा मैं आपको कैसे निकलेगा। ये एल्युमिनियम का पेपर है, ये भी निकल रहा है।